हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से होंगे गाइस। तो गाइस आज मैं फिर एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। वो क्या चीज़ है वो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ। तो गाइस अभी जो हमारे हाथ में देख रहे हैं ये बोट कंपनी का मिनी ब्लूटूथ स्पीकर है, ठीक है गाइस। तो गाइस इसमें जो प्रॉब्लम आया है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। उससे पहले मैं बता देता हूँ, इसको मैं पूरा ओपन कर लिया हूँ, ठीक है। इसका कवर जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पे है, तो कुछ इस प्रकार का ये जब इसका कवर था तो कुछ इस प्रकार का दिख रहा था, ठीक है। तो गाइस इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसका जो प्रॉब्लम है, जैसा कि अभी देख रहे हैं यहाँ पे बैटरी का कनेक्शन यहाँ है और स्पीकर यहाँ है, ठीक है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो ऑन हो जाता है, ठीक है। चार्ज भी होता है और मतलब इसका ऑन करने पर इसका लाइट भी देता है। जैसा कि देखिए यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, ये ऑन होगा, ठीक है। यहाँ पर ऑन हो गया ये, तो यहाँ लाइट दिख रहा होगा, तो लाइट भी जलता है बट ये आवाज़ नहीं देता, ठीक है। तो स्पीकर का प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम आता कहाँ से है उसके बारे में आज जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कमेंट कर ही दीजिएगा। तो चलिए मैं फटाफट आपको बताता हूँ कि ये प्रॉब्लम आता कहाँ से। तो सबसे पहले आपको काम क्या करना होगा, इसके अंदर में ओपन करने के बाद में कुछ इस प्रकार का सीन है। तो सबसे पहले आपको ये इसको चलिए इसको ऑफ़ करते हैं, ये यहाँ से ऑफ़ कर लिए, ठीक है। और सबसे पहले जो करना है वो आपको ये स्पीकर का वायर हटाकर और दूसरा स्पीकर लगाकर इस पर चेक कर लेना है, बहुत चेक कर लेना है, ठीक है, कि क्या मेरा काम करता है या नहीं। मेरा स्पीकर ख़राब होगा तो दूसरा स्पीकर लगाने से ये काम करेगा। तो इसका कनेक्टर देखिए यहाँ पे लग गया। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लॉक लग गया है, ठीक है। ये स्पीकर हटा दिए, अब इसको ऑन करके देखते हैं क्या मेरा काम करता है या नहीं करता है, ठीक है। तो देखिए ये मेरा वर्क करने लगा, ठीक। तो कुछ इसी प्रकार से आपको इसका रिपेयर करने होगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में, तब के लिए बाय।